स्टार्ट স্যার কিছু না আপনি আমায় কোশ্চেন করবেন আমি কি সবটা মিলে উত্তর দেব একটা না নাকি এক একটা স্পেসিফিক উত্তর দেব স্টার্ট করুন Hello, today I am at Park Circus Maidan and on 68th day, today I am with Professor Pradip Basu, who is a professor in eminent college and university, Presidency University. I am with him and he just gave a lecture right now and addressed the mass. Today I am going to ask him few questions regarding the protest. Sir, a very welcome to Two Circles TV. And we want to know that you have came here almost like half, 1 month and more. Like 68 days this protest has been going on. So what are your initial thoughts? What provoked you to come here? See, I am a timid person, busy, engaged in my teaching in the university, doing research, and my family, my children, my wife. But for quite some time I noticed that BJP government is doing havoc. It is horrible. They are trying to divide Indians on the basis of religion. Huh? Kaun Hindu hai, kaun Muslim hai? Kya isse alawa aur koi parichiti hame nahi hai? Hum insaan nahi hai? Khali Hindu, khali Muslim, sirif. I became very disgusted. And the Gujarat genocide, the Delhi genocide of Muslims, this Bijoy Mallya, Mehul Choksi, the selling of LIC, the huge unemployment, Berojgari, Bhukmari, all these things, these were there before BJP. But after BJP, they become naked, open, terrible, and publicly, they are announcing this policy of dividing people. I was thinking of coming here for quite some time. Actually, I joined my students for last 2 months. I was taking part in sloganeering, procession, meeting, TV interviews. But then I fell sick. I was having bronchial asthma, respiratory trouble for last 20 days I could not come here. The moment I became fit, medically fit, today I came here. So as you are mentioning that you are not fit. Actually, it is a pilgrimage for me. Okay. Pilgrim, you know, yes, tirtho. Exactly. Hindu ko jo tirtho sthan hota hai. Haridwar jana, yahan jana, wahan jana. Muslim ko hota hai Makkah jana, haj karna. ये मेरे लिए यहाँ आना आने का जो फर्ज ये एक तीर्थ यात्रा है पिलग्रिमेज इट इज़ अ सेक्रेट प्लेस बहुत सेक्रेट प्लेस पवित्र है यहाँ आना तो मैं इंसान थोड़ा ऊंचा इंसान बन गया Sir, that's a really kind words. And what are your words for the Shaheenbagh protesters? Have you visited Shaheenbagh or are you planning to visit Shaheenbagh anytime soon? No, actually because of my physical, medical, I have bronchial asthma, so I cannot travel much. I have restrictions because I am 63 years old and I am sick. It is my dream to go to Shaheenbagh. But some dreams never come true. Sir, also one question. That so many women across there we have gone live to that thing that you should dar itna tagat itna kya bolta sahas jazba and also you do consider that RSS patriots shattered by them yes surely mane muslim fundamental with me but see we are in logo ne ek film hua tha na jaag utha insaan राज कपूर का हो सकता ना बहुत दिन पहले जाग उठा इंसान ये मेरा लगता है ये जाग उठा औरत सारे देश भर बंगालोर देखिए लखनऊ देखिए मेरा दोस्त अभी गया आज दोपहर में वो क्या नाम है जंगीपुर मुर्शिदाबाद में बहरमपुर में ये औरत इसका
I speak in English, I am overwhelmed. इसका हिंदी में क्या बोलना, overwhelmed. माने मेरा मुख में इसको क्या बोलता, टंग, जुबान, मेरा जुबान में भाषा नहीं आता. आई डोंट फाइंड द राइट वर्ड टू एक्सप्रेस माई फीलिंग. एग्जैक्टली, बट योर वर्ड्स आर इनफ दैट एंटरटेन एंड ऑल्सो रियली टच द हार्ट्स ऑफ द वुमेन हियर एंड द ऑडियंस हियर. ऑल्सो आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट द डिस्टर्बिंग situation of the country, as you are obviously you are very much moved and you are one thing, please I add, sorry to interrupt. Sure. I am a father of a daughter of a son. Mera ek ladka hai, ladki hai, lekin in log auraton ko jo pitaji hai na, hum bahut jealous hai. Jealous ko kya bolta, jalan hota mera ki itna himmatdar aurat, इनका लड़की है, एक कैसा पिताजी है जिसका छीना, नरेंद्र मोदी ने कहा था कि उनका 56 इंची, अरे ये तो 56 क्या 156 इंच सीना हो जाएगा उनका पिताजी का, ऐसा औरत है. But मैं चाहूँगा कि मेरा लड़की जब बड़ा होगा वो ऐसी औरतों का उनका जिंदगी में अपना मॉडल बनाए. ऐसा मॉडल नहीं कि वो रेखा माधुरी दीक्षित और क्या क्या है अभी आलिया भट्ट, ऐसा मॉडल नहीं, उसको ऐसा मॉडल चाहिए. मैं क्लास में बोलता, बट सर आई वुड इंटरप्ट, बिकॉज़ आलिया इसका मॉडल होना चाहिए. ए पार्क सर्कस का, शाहीन बाग का जो आम औरत जिसका नाम हम नहीं लिखता किताब में, जिसका नाम पर कोई पीएचडी नहीं होता, रिसर्च नहीं होता, लेकिन ये आम जनता ने, इन्होंने इतिहास को, हिस्ट्री को क्रिएट कर रहा है, ये नया हिंदुस्तान को पैदा कर रहा है, शाहीन बाग की जमीन में, पार्क सर्कस की जमीन में. सो यू एप्टली थिंक दैट इट इज द सेकंड मूवमेंट आफ्टर इंडिपेंडेंस और द सेकंड इंडिपेंडेंस मूवमेंट? यस, आई सॉ दैट हियर, स्वाधीनता मूवमेंट 2.0 सेकंड. व्हेन आई टीच इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, वहाँ पर थे गांधी जी, थे जवाहरलाल नेहरू, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मोहम्मद अली. आप जानते हैं नेताजी को ये बीजेपी ने ये नहीं बताया है, हम जब किताब में पढ़ रहा है देखता है. आप तो नेताजी को जानते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, आज़ाद हिंद फौज, उनका जो जनरल था, उनका नाम था जनरल कियानी, एक मुस्लिम था. वो जब जर्मनी छोड़कर सबमरीन में समुंदर का नीचे से जापान गया था, एक आदमी उनका था, ट्रस्टेड आदमी, उनका नाम था जनरल आबिद हसान, मुस्लिम था. और जब आखिरी बात वो प्लेन में उड़ के चला गया जापान से, एक ट्रस्टेड बहुत वफादार आदमी को उन्होंने चॉइस किया था, चॉइस क्या बोले, इंतखाब क्या था, वो था मेजर जनरल हबीबुर रहमान. और लास्ट लाल किला में जो पहला नेशनल फ्लैग, तिरंगा झंडा उड़ाया, वो था आजाद हिंद फौज का जनरल शाहनवाज खान. ये इतिहास, इसको हम लोगों से छुपा के रख रहा है ये छुपा रुस्तम, दोनों छुपा रुस्तम. So, don't you think that this distortion of history only led to this decline of secularism? Because secularism is at peril right now, very much. And some intellectuals and professors like you, academicians like you, have a greater role. But people are also at threat, just like the students across the country. We have seen Aishi Ghosh from Bengal and many other students who have been brutally attacked, JNU, Jamia, various other universities here in Kolkata, Jadavpur University, and your university as well, Presidency University, is always at risk of being attacked by the right-wing hooligans. And also, dekhiye, Dar ek film tha शाहरुख खान का, डर, आपको मालूम है डर? देखिए, डर एक साइकोलॉजिकल चीज होता है. हाँ, अगर मैं सोचूंगा कि एक पेड़ गिर जाएगा, ये भी डर है. अगर मैं सोचूंगा अभी अर्थक्वेक, क्या बोलता, भूकंपन, भूकंप,
हम मर जाएंगे, एक्सीडेंट होगा गाड़ी में, मर जाएंगे। तो डर एक साइकोलॉजिकल चीज होता है, क्योंकि जिंदगी बहुत अनिश्चित है, अनसर्टेन है। काल मेरा कोरोना वायरस होगा तो मैं फिनिश, हाँ हार्ट अटैक होगा तो मैं फिनिश। जिंदगी बहुत अनसर्टेन है, इससे आता है डर। लेकिन ये भी देखिए कौन कौन खतरा से जिंदगी अभी खतरे में है, वो तो बहुत सारे खतरा है। अर्थक्वेक है, कोरोना वायरस है, आरएसएस अभी हमको पिटाएगा मरेगा, बहुत सारे होता है डर का, बहुत सारे सोर्स होता है, रूट होता है, सोर्स होता है, कॉज होता है। तो जिसको पास जो ज़्यादा लगदा वो उसी से डरता है। मेरा जो छोटा लड़की है ना, वो बहुत डरती है, वो हमको मना करते हैं यहीं आने के लिए, क्योंकि आरएसएस आपको पिटाएगा पिताजी, उसको बहुत डर लग दी। लेकिन सोचिए रात 10 बजे वो अपना ट्यूशन से वापस आती है, मैं बहुत परेशान हो जाती, मेरा डर लगता, अरे क्यों तुम इतना लेट करती हो ना, मैं थोड़ा खाना खाती थी मेरे दोस्तों के साथ। उसी डर उसके पास नहीं है, उसके पास ये डर है, और मेरा ये डर नहीं है, मेरा लड़की का ख्याल का डर है। तो डर ऐसा ही है। सोचिए एक खाली बात हम कहूँगा, मैं कहना चाहता था, यहाँ एक बंगाली सिंगर है, अरे नाम क्या भूल गया, इस उन्होंने एक गाना लिखा, वो गाना है कि बांग्ला बोली तुमी आमाके मारो, आरो मारो, चाबुक दिए मारो आमाके, तुम्हार हाथे क्षमता, एमन भावे मारो चाबुक जे आमार गाए जानो एरम दाग लेगे जाए, आर आमाके देखे मने होए आमी एकटा बाघ, डोड़ा काटा बाघ, समझे। मारो तुम, तुम्हारे हाथ में सियासत है, तुम मारो, हम लोगों को मारो, चाबुक, चाबुक को क्या बोलता, चाबुक हंटर, चाबुक से पिटाओ, ऐसे पिटाओ कि हमारे सारे जिस्म पर दाग, काला काला दाग हो जाए, और हमें देख के लोग को महसूस होगा कि हम एक बाघ है, शेर है। डर के बारे में मेरा फीलिंग अभी ऐसा है, अगर हम घर जाने के बाद जाने के रास्ता में आरएसएस हमको मार डालेगा, मर जाएंगे, क्या करेंगे, मर जाएंगे मिट जाएंगे। लास्ट क्वेश्चन, व्हाट आर योर थॉट्स अबाउट द दिल्ली रायट, बिकॉज देर इज़ अ लॉट ऑफ कॉन्ट्रोवर्सी वेदर दिल्ली इट वॉज अ दिल्ली रायट और इट वॉज अ पोग्रम, बिकॉज वी हैव रिसेंटली सीन दैट एमपी असाउद्दीन ओवैसी ऑन द फ्लोर। किसको बोलता, हिंदू आया, बिकॉज देर हैव बीन टू मेनी मॉस्क दैट हैव बीन अटैक्ड, लाइक 16-17 मॉस्क, नाउ रिपोर्ट्स आर कमिंग आउट। यस, रायट किसको बोलता, दंगा फसाद, हिंदू आया मुस्लिम आया, दोनों को पिटाई की, खत्म करी, रेप की औरतों को, जला दी आग में, घर बाड़ी गाड़ी जला दी, दो तरफ से होता है रायट। जो गुजरात में हुआ था 2002 साल में, वो रायट नहीं थे। जब कोई शेर ने किसी हरिन को क्या बोलता है, हिरन, हरिन, डियर, जब कोई शेर ने कई हरिन को जख्म करता है, वो क्या दोनों का बीच में लड़ाई है, नहीं है, वो तो एक तरफा है। शेर ने अपना शिकार, हाँ ऐसे है कि जो हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए कोशिश कर रहा है, जो बीजेपी आरएसएस, हाँ इन लोगों का समझ इन लोगों ने समझता है कि ये मुस्लिम है उनका शिकार,
शिकार को क्या बोलता, शिकार, तो इसको हम कैसे रायट बताएंगे? ये तो है पोग्रोम। पोग्रोम का मतलब है जेनोसाइड। जेनोसाइड का मतलब है एक तरफा मास किलिंग। क्या बोलता, आम खत्म, आम खत्म, कत्लेआम। जो हमको याद दिला देता 1930s में जर्मनी में हिटलर नाथसी पार्टी पावर में आया, फैसिस्ट नाथसी पार्टी, वो यहूदी को डिटेक्ट किया, यहूदी है हमारा दुश्मन, और यहूदी को चुन चुन के पकड़ा गया था यहूदी ने, और उसको जेल में, डिटेंशन सेंटर में, कंसंट्रेशन कैंप में, गैस चेंबर में डाल दिया गया था, और 60 मिलियन, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, 6 मिलियन 60 लाख यहूदी को ओ मार डाला था। ये था पोग्रोम। ये लोग ने, सो यू कंपेयरिंग द डिटेंशन कैंप विद द कंसंट्रेशन कैंप? एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। आई एम कंपेयरिंग दिस हिंदुत्ववादी फोर्सेस विद नाथसी फोर्सेस ऑफ जर्मनी। Sir, one last question regarding the Bengal politics. As you know that Bengal politics, and you have also mentioned in your speech here, that only 1 year is left and too much of communalization, politicization over the religion has already occurred and all the forces. What is your take as being on a professor, you being a professor and you have a responsibility and you have your own political analysis, that what are you thinking that in next 1 year, what could be a situation? Because already the situation is quite tense, because we can understand that if there is any kind of a thing that we can see the net club down is happening every time. There is no freedom of speech right now in the, throughout the country, but there is also a lot of restriction over net, because this is not the Kashmir, but like now many people are saying that India is becoming like Kashmir. देखिए, फ्यूचर जो भविष्य है वो तो पहले से ही गिवन नहीं होता, हम उसमें विश्वास नहीं करता कि हमारा भाग्य है, हम इसमें विश्वास नहीं करता। मेरा बीवी बहुत विश्वास करती है। मेरा याद है नेपोलियन का हाथ में फेट लाइन नहीं था, भाग्य रेखा, एस्ट्रोलॉजर ज्योतिषी ने बोला, तो नेपोलियन एक छुरी निकाल के, चाकू निकाल के कट दिया और बोला यही है मेरा फेट लाइन, ये है अपना हाथ में। तो ये एक लड़ाई है। एक तरफ इन लोगों ने वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में दंगा फसाद लगाने का कोशिश जरूर करेंगे, अभी कोशिश कर रहा है, तो दूसरे तरफ हम लोग सब है, ये है मेरा चचा जी जैसे, ये है मेरा भाई जैसे, मेरा लड़का जैसे, हाँ मेरा बेटी जैसे है, हम लोगों इस तरफ है, हम लोगों को एक कट्टा रहना चाहिए। हाँ, दंगा होने का कुछ भी इंगित मिले, हिंट्स मिले, तो हम लोग को बहुत बहुत सावधान होने का ज़रूरत है। हर मोहल्ला में हिंदू मुस्लिम अमन कमेटी, पीस कमेटी बनाने का ज़रूरत है, कि कहीं पर बंगाल में, ये बंगाल है रविंद्रनाथ टैगोर को, हाँ, जिन्होंने लिखा था मजहब का मोह इंसान को ब्लाइंड, अंधो, ब्लाइंड को क्या बोलता हिंदी में, अंधा, हाँ अंधा, अंधा बना देता। हाँ, अंधा जब बोलता ना, मेरा याद आता शोले का एक सीन था ना, अंधा बना दिया था और बुढ़ा को, और वो बोला इतना सन्नाटा क्यों भाई। जब ही लोग मजहब पर अंधा हो जाएगा ना, सब सुनसान हो जाएगा, हाँ, तब हम लोग, हम, हमारा महसूस होता इतना सन्नाटा क्यों भाई, वो ही होगा। तो हमको रविंद्रनाथ लिखा था कि मजहब पर अंधा मत बनो, मत बनो, ये खुद सुसाइड,
खुदकुशी है, ये सुसाइड है। नजरुल इस्लाम वो बंगाली पोएट थे, उन्होंने क्या लिखा, हिंदू अमार चोखेर मणि मुस्लिम तार प्राण, माने हिंदू हमारा आंखे का बुद्धूर नूर नूर और मुस्लिम हमारा प्राण मेरा जान है, इन दोनों का जरूरत है। तो इतना सारे ट्रेडिशन है, नेताजी को बात तो मैंने कहा था है आजाद हिंद फौज में, तो हम लोग देखा है अमर्त्य सेन नोबेल लॉरिएट, वो तो अभी भी आता है, अभी भी वो कहा जाता है, काल और आनंद बाजार पत्रिका में लिखा है कि मजहब का अंधा, मजहब से अंधा मत बनो, शिकार मत बनो, ये हिंदुत्ववादियों का। तो हम लोग का बहुत सावधान, क्या बोलता, सतर्क सावधान, हाँ बहुत होने पड़ेगा। मोहल्ला मोहल्ला में अमन कमेटी का ज़रूरत है, और आप लोग जो मुस्लिम है सबसे पहला टारगेट आप है। हम जो लेफ्टिस्ट इंटेलेक्चुअल प्रोफेसर है, हाँ हम है थर्ड टारगेट, सेकेंड टारगेट है स्टूडेंट्स, फर्स्ट है मुस्लिम, और फर्स्ट का फर्स्ट है मुस्लिम औरत, और उसके पीछे और सब है। तो हम लोग का जहाँ जो करना है वो है, आप लोग ना कोशिश कीजिए बहुत आदमी को समझाइए, जो आपको नफरत करेंगे क्योंकि आप मुसलमान हैं, आप उसको प्यार से देखिए, और आपको मूवमेंट पीसफुल रखिए, पीसफुल रखिए, शांतिपूर्ण, क्योंकि इन लोग एक शांति भंग होगा तो इन लोग आपको ऊपर आक्रमण कर देगा। और बहुत सारे हिंदू पब्लिक क्या सोचेगा कि मुस्लिम ने स्टार्ट किया था, अमित शाह बोला ना बाहर से यूपी से आके मुस्लिमों ने स्टार्ट किया, बहुत हिंदू ने इसको अभी उसको उसको विश्वास है कि मुस्लिम ने स्टार्ट किया। आपको हर स्टेप बहुत केयरफुल होना चाहिए, आप ऐसी स्लोगान उठाइए, आवाज दीजिए कि कश्मीर से पंडितों को उखाड़ दिया ये बेइंसाफी था, पाकिस्तान और बांग्लादेश में हिंदू माइनॉरिटी पर जो अत्याचार हुआ, अत्याचार जुल्म जुल्म सी सुन क्या बोलता शिया ऑपरेशन दुख देना, क्या बोलता उर्दू में, तकलीफ पहुंचाना, हाँ ये भी अच्छा, ये भी बेइंसाफी था। और गुजरात में जो मुस्लिम पर हुआ, दिल्ली में जो हुआ मुस्लिम पर, ये भी बेइंसाफी है। आपको सेकुलरिज्म ठीक ठाक रखना चाहिए, कोई हिंदू दुर्गा पूजा करेगा तो उसको आप मत बोलिए कि आप हम एक अल्लाह पर यकीन करता और आपका दुर्गा को हमारा पसंद नहीं है, ये आपका बोलने का ज़रूरत नहीं है। मेरा बीबी देखिए ना, उनके पास जो है राम वही अल्लाह, वो हर मंदिर में जाती है, मेरा जीना हराम कर दिया, हर मंदिर में जाती है, फिर भी मस्जिद में भी जाती है, मौलाली में जो है ना एक मज़ार उसमें भी जाती है जाए। जब मेरा लड़की बीमार था उनको लेकर मस्जिद में गया और पानी और दे पिया मेरा लड़की, उनको हम पूछा तुम तो इतना हिंदू है, तुम ए मुसलमान का साथ क्यों नहीं दे, क्यों देते देती हो, वो बोला ए मेरा भगवान, मेरा अल्लाह, मेरा काली, मेरा राम, ये सब एक है मेरे लिए। इसी एक रास्ता है जब हिंदू मुस्लिम ईसाई सबको देखिए, मेरा स्लोगान है मजहब अपना अपना,
वतन सबका। एक हाथ में भारतीय संविधान, दूसरे हाथ में हमारा नेशनल फ्लैग तिरंगा, हाँ, मुख में जुबान जय हिंद जय भारत, हाँ, और हम क्या करना चाहिए, एक मजहब के होते हुए भी दूसरे मजहब को इज्जत करना। रानी की सीरियल है, रानी रानी रासवानी, हाँ, रामकृष्ण वो क्या किया था, वो बोला, वो सोचा कि हर अल्लाह गॉड काली सब एक ही है, डिफरेंट नाम नेम्स है, हाँ, अलग अलग नाम है, वो सुपर पावर जो है वो तो एक ही है, वही तो सब कोई को क्रिएट, सब कोई को क्रिएट किया, बनाया, सब कोई को बनाया, हाँ। तो देखिए रामकृष्ण तब सोचा, हम इतना हिंदू काली भक्त है, क्यों नहीं हम मस्जिद में जाते हैं। अब यकीन कीजिए, एक साल वो मस्जिद में गया, हर रूल्स जो है आपका मुसलमान का, हाँ, बहुत बहुत सीरियसली गंभीरता से नमाज किया, फास्टिंग किया, रोज़ा किया। एक साल बाद बोला, जी ये भी एक सही रास्ता है। एंड उसके बाद नेक्स्ट ईयर उसके बाद वो चर्च में गया और वो बाइबल, वो यीशु का, गॉड का पूजा किया था एक साल। उसके बाद वो वापस आया और लिखा, जोतो मौत तोतो पौत, जितना ही फेथ मजहब उतना रास्ता, लेकिन हर रास्ता का मंजिल एक ही है। उसी लिए स्वामी विवेकानंद ने शिकागो अमेरिका में जो लेक्चर दिया, क्या बोला, सब मजहब का लोग बोला, हमारा मजहब अच्छा है, तुम्हारा मजहब, हमारा, हाँ, कुछ बोलेंगे आप, कुछ बोल, हमारा मजहब अच्छा है, सुपीरियर है, ऊंचा है, तुम्हारा मजहब नीचा है, मजहब सबको ऐसा बोला, कैथोलिक बोला, प्रोटेस्टेंट बोला, सुन्नी बोला, सिया बोला, हाँ, बुद्धिस्ट बोला, सिख बोला, जैन बोला, एक हिंदू भी बोला, लेकिन विवेकानंद क्या बोला, सारे दुनिया में वो इतना मशहूर हो गया कैसे, वो बोला कि मेरा मजहब किसी से ऊंचा नहीं है, नीचा नहीं है। थैंक यू। मैं चाहूँगा, जस्ट वन सेकेंड, मैं चाहूँगा, विवेकानंद सेड, स्वामी विवेकानंद, एक मिनट, कि जो मुसलमान है वो सच्चा मुसलमान बनो, जो ईसाई है वो सच्चा ईसाई बनो, जो बुद्धिस्ट है सच्चाई बुद्धिस्ट बनो, जो हिंदू है सच्चा हिंदू बनो। यही है हमारा गुरुजी रामकृष्ण परमहंस का मैसेज। हम लोग का ना ये सब थोड़ा कल्टीवेट करने होगा, ये सब थोड़ा ऊपर में लाने होगा, क्योंकि हमारा दिल में बीस आ गया, पॉइजन पॉइजन पॉइजन, हेट हेट, नफरत की सियासी दुकानदारी, हाँ, मजहब को नाम पर नफरत की सियासी दुकानदारी चल रहा है। इसको ख़त्म करने के लिए हमारे एक दूसरा अल्टरनेटिव ले आने पड़ेगा। On that note, I really want to thank you for the interview. Thank you, sir. बहुत ज़्यादा बकबक किया ना। मेरा बेटी बोलती है कि तुम इतना बकबक करते हो, पब्लिक को बोर कर देती हो सर। असल में सचमुच, मैं बहुत दो फोन आए।